रुको! वही रुक जाओ। तुम्हें नीचे आना होगा, हम ऊपर नहीं जा सकते। मेरे सर पर इनाम है, बचने का यही तरीका है। नहीं, ये बहुत खतरनाक है, हमें नीचे जाना होगा अभी। मैं अगर नीचे गया तो मुझे मार डालेंगे। नहीं, मेरी बात ध्यान से सुनो, ओके? मैं यहाँ पहले भी आ चुकी हूँ। नोवा चाहता है हम यहाँ आए, वो हम दोनों को मारना चाहता है। चलो, हम दोनों को वापस नीचे जाना होगा। हमारी दुनिया ऊपर है अलीजा। हमारी दुनिया वो नहीं है, एक दूसरे के साथ है। मेरे साथ भागती फिरोगी? मंजूर है, मेरे साथ चलो प्लीज। थैंक यू मुझे बचाने के लिए।